आखिरकार आपका इंतज़ार अब ख़त्म होता है। हाँ, और अच्छा ये टाइम जो लगा। अमेज़ॉन से, कौन सी कंपनी से आया है ये? अमेज़ॉन से आया है। अमेज़ॉन से आया है हमारा। तो अमेज़ॉन से आपने क्या मंगाया था? जी हमने कीबोर्ड मंगाया था अमेज़ॉन से। जी। और देखिए अमेज़ॉन से कीबोर्ड मंगाया। अब देखते हैं इनका जो कीबोर्ड इन्होंने मंगाया है और वो किस प्रकार का है। तो चलिए हम बहुत लोग डेटा एक्साइट है यूज़ ये करते खोलने हैं। के लिए जल्दी से कि किसी तरह से इसको देखा जाए। तो आप इसको आराम से ओपन कीजिए। एंड हियर वी गो। सो हमारा HP का GK100 मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड आ गया है। इस तरह का ये कीबोर्ड आपके सामने आ गया है, मैकेनिकल कीबोर्ड। और इसको हम इसे करते हैं ओपन। ओह माय गॉड। तो ये रहा हमारा वाओ। लैपटॉप कीबोर्ड। हियर वी गो। ये इसका की कैप है, कैप निकालने में हेल्प करता है। और ये हमारा आ गया कीबोर्ड। बहुत ही हैवी कीबोर्ड है, जैसा कि मैं आशा कर रहा था हैवी ही होगा। और ये रहा हमारा कीबोर्ड। केबल भी काफ़ी अच्छी है। चलिए तो अब आपको तो गाइस हम इसे प्लग इन करके देखते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन से ये ओपन हुआ है। तो ओह माय गॉड। ये हमारा कीबोर्ड है जो कि हम चाह रहे थे बहुत दिनों से। बहुत ही खूबसूरत। इसमें बहुत ही अलग तरह से लाइटिंग यूज़ कर सकते हैं हम लोग। वाह। और ये मेरा पुराना कॉम्पैक्ट का कीबोर्ड था। इसकी कीज़ बहुत ज़्यादा हार्ड हो चुकी थी, जो कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। और ये है हमारा प्योर मैकेनिकल कीबोर्ड मैट फिनिश के साथ हमारा।